साल हो गया रहेगा मेरे को मोटो व्लॉगिंग मैंने बंद किया था। क्या है कुछ समझ रहा नहीं है, ये वाला भी सर्विसिंग वाला बंद है। तो बहुत ज़ोर से बारिश आने वाला है तो फटाफट से भी कर, थोड़ा बारिश अभी कम हुआ है तो फटाफट से निकल जाता हूँ। घर तो मैं पहुँच जाऊँगा। फोटो काटे तो कैमरा क्यों कैमरा है कौन? Hey guys, welcome back to my channel. So if you are new to this channel, hi, my name is Ronak and I'm really happy if you just take a moment and subscribe to my channel below. क्या इंसान है यार, कुत्ते पे पानी डालते हैं। एक तो बारिश है, बारिश में कुत्ते को बिठाना चाहिए तो लोग पानी डालते हैं। इस टाइम बाद में मैं कितना टाइम हो रहेगा, आई थिंक सो अप्रोक्स 1 साल हो गया रहेगा मेरे को मोटो व्लॉगिंग मैंने बंद किया था। एक बार रुक के ज़रा देखता हूँ इसका एंगल, तो उसका ज़रा एंगल और वो सब बराबर है कि नहीं, एक बार रुक के चेक कर लेता हूँ। प्रॉपर एक्चुअली एंगल आ गया रहेगा तभी मैंने, और ये बारिश क्यों आ रहा है मेन तो क्या, मैंने अभी गोप्रो पे ना मैंने स्क्रैच गार्ड लगाया है ना मैंने अभी तक कवर लगाया है। नहीं है, मेरे को मम्मी ने मना किया करके मत जा। मैं बोला नहीं मम्मी अभी बारिश बंद हो चुका है तो फटाफट जाता हूँ मैं। और मेरा जो इंजन ऑयल वगैरह का काम है वो चेंज करके लाता हूँ। बिकॉज मैं सोच रहा हूँ अभी एक राइड प्लान कर रहा हूँ तो उसके लिए कैसा मेरे को इंजन ऑयल वगैरह तो गाड़ी का सब चेंज करना पड़ेगा। इंजन ऑयल मेन तो अपना बाइक का इंजन ही है, बाकी तो चलो ठीक है, अगर बाहर का इतना कुछ कराया नहीं तो चल जाएगा, बट मेन तो जो है उसका इंजन ऑयल ही है। अगर इंजन ऑयल चेंज नहीं कराया तो फिर बहुत दिक्कत आ जाएगा। यार हो गया, और मेरा ब्रेक पैड भी शायद आगे का थोड़ा ख़त्म हो गया है, बिकॉज उसको ही मैंने 5-6 महीना पहले नहीं मैंने एक्चुअली फरवरी में इसका सर्विसिंग कराया था, तभी मैंने वो चेंज किया था। तो लेट्स सी। अभी कैसा मेरे को उसका वाइड एंगल, मैंने सुपर वाइड एंगल रख, मेरे पास 2 मिनट खाली काम है, आगे हो जाता हूँ। आज क्या है कुछ समझ रहा नहीं है, ये वाला भी सर्विसिंग वाला बंद है, गैरेज बंद है मीन्स, और जो मैं आगे गया था उधर भी बंद था। क्या मालूम आज क्या है। अरे आज फ्राइडे है। ओके फ्राइडे है तो इसके लिए गैरेज वगैरह सब बंद है। ओके तो बहुत ज़ोर से बारिश आने वाला है तो फटाफट से भी घर पे चला जाता हूँ। एंड जो बाकी का जो काम है वो कल देख लूँगा, कल सैटरडे तो कल मैं करवा लूँगा, नहीं तो फिर संडे को तो पूरा फ्री हो। कल दोपहर में थोड़ा बाहर जाना है मेरे को, चलेगा ठीक है। चलो फटाफट अभी निकलते हैं, ना बारिश आएगा तो पूरा भीग जाऊँगा मैं। अभी ज़्यादा ही जोर से बारिश आ रहा है। मेरे को विंडशीटर ले लेना चाहिए था, एक्चुअली मम्मी ने बोला विंडशीटर लेके जाओ, बट मैं बोला नहीं मम्मी अभी बारिश अभी आके गया तो अभी नहीं आएगा, फिर रुकना पड़ेगा यहाँ पर। थोड़ा बारिश अभी कम हुआ है तो फटाफट से निकल जाता हूँ। घर तो मैं पहुँच जाऊँगा। अभी बंद तो नहीं हुआ है, थोड़ा सा है, बट चलो फटाफट निकलते हैं। अभी हेलमेट यहाँ रखा था, 9 बजे 2:13-2:30 बजे तक घर पे पहुंच जाएंगे। चलो फटाफट निकलते हैं। और अभी कैमरा रख देता हूँ, बिकॉज तो मैंने इस पर केस वगैरह भी कुछ लगाया नहीं है तो अंदर रख देता हूँ अभी। अशिव हो रही फोटो काटे तो कैमरा क्यों कैमरा है कौन नालो है अंजू, गोप्रो कौन नालो है कैमरे जो जोरती बोल गोप्रो ಇದು ಕೋರ ರಮೆ तो अशिव टुकली काटे तो टुकली कटे तो